हेलो नमस्कार दोस्तों, आज आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे स्वाश्री सिर्फ, जो कि बाबा रामदेव की दिव्य फार्मेसी बनाती है, जो कि एक खांसी के लिए सबसे अच्छी सिरप है। पतंजलि दिव्य स्वाश्री परवाई एक आयुर्वेदिक दवाई है। अगर हम बात करें तो इसका वेट 250 ml है, MRP 80 रुपीज़ है। इसका उपयोग मुख्य रूप से फेफड़ों व श्वसन संबंधी समस्याओं के उपचार में किया जाता है। इसके इस्तेमाल से सर्दी, खांसी, जुखाम, फ्लू, छाती में जकड़न, गले में दर्द जैसी समस्याओं में आराम मिलता है। साथ ही शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में काफ़ी सहायक है, जिससे शरीर को रोगों से लड़ने की शक्ति मिलती है और बीमारियों से दूर रहते हैं। इसके अलावा भी कई सारे फ़ायदे हैं। बदलते मौसम के साथ साथ सर्दी, खांसी, जुखाम का खतरा बढ़ जाता है। साथ ही गला दर्द, छाती में कफ जमना, फेफड़ों संबंधी कई प्रकार की समस्याएं होने लगती हैं। इन सभी समस्याओं से बचने के लिए स्वाश्री परवाई का उपयोग बेहद फायदेमंद है। इसके उपयोग से सर्दी, खांसी जैसी समस्याओं में आराम मिलता है। श्वसन प्रणाली संबंधी समस्याओं के उपचार में काफ़ी सहायक है। ये काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। अस्थमा से जूझ रहे लोगों के लिए भी काफ़ी कारगर दवा है। स्वाश्री परवाई एक आयुर्वेदिक दवाई है, जिसे कई बनाने में कई प्रकार की जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है। अब बात करते हैं इसमें क्या क्या इसके घटक हैं। सबसे पहले काली मिर्च, अमलतास, लिसोड़ा, भृंगराज, तेजपत्तर, सौंठ, लौंग, तुलसी देसी, छोटी पीपल, मुलैठी, काला बादशाह, सफ़ेद वस्का, बनफसा और दालचीनी इसके मुख्य घटक हैं। अगर आपको जब भी लेनी है तो आप इसको गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। ये बच्चों के लिए भी असरकारक है, बड़ों के लिए भी असरकारक है। आप किसी भी प्रकार की खांसी के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके गले में दर्द है, सूजन है, इन्फेक्शन है, उसको दूर करने में स्वाश्री परवाई बेहद लाभकारी है। सर्दी, खांसी और जुकाम के लिए तो बेहतरीन सिर्फ है ही। लंबे समय से चल रही खांसी के उपचार के लिए भी इसका प्रयोग लाभकारी है। तो अगर आपको जब भी लेनी हो, सुबह लेनी हो, शाम लेनी है, सुबह शाम किसी भी टाइम ले सकते हैं। खाना खाने के बाद लें। गर्म पानी के साथ लेना है। अगर छोटा बच्चा है तो 1 चम्मच दे सकते हैं। 5 साल का है तो उसको 1 चम्मच दवाई और 2 चम्मच गर्म पानी का एक कप में डालें। उसके बाद इसको पिला दें। उसके बाद आधा पौने घंटे तक कुछ खिलाना पिलाना नहीं है। ऐसे ही बड़ों के साथ है। अगर आप बड़े हैं तो माता बहनें सभी, या जो भी भाई बहन है अपने, सभी इसकी 2 चम्मच स्वाश्री परवाई और 2 चम्मच गर्म पानी सुबह एक कप में डालें और खाना खाने के बाद सुबह या शाम जब भी लें। रात को अगर लेते हैं तो काफ़ी कारगर है। रात को जब आप सोने लग जाएं तो सोते वक्त 2 चम्मच इसकी गर्म पानी के साथ लें और सुबह तक आपकी खांसी, सर्दी, जुखाम काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अगर आपको नाक से पानी बहता है, गले में सूजन है, निमोनिया, अस्थमा है, फेफड़ों में इन्फेक्शन है, बलगम जमना है, छाती में जकड़न है, कई सारी समस्याओं के लिए ये बहुत कारगर है। वह मैं यही बताना चाहता था कि भाई काफ़ी सारे बच्चे परेशान हो जाते हैं, दवाई का असर नहीं होता, क्या करें। कई सारे अभी जैसे अब आप देख ही रहेंगे, स्पेशली दिल्ली में तो काफ़ी पोल्यूशन है। इसके चलते आप इसका रोज़ सेवन कर सकते हैं, जो कि एक आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। तो हम बात करते हैं अब आगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने किसी जान पहचान वाले के साथ शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।